हेलो दोस्तों। आपको खांसी काफ़ी दिन से है, खांसी आपका ठीक नहीं हो रहा है। बहुत सारा आप दवा पी रखे हैं, बहुत सारा आप सिरप यूज किए, बट ठीक नहीं कर रहे हैं। इसके लिए आपको हम बताने वाले हैं बहुत बेस्ट गोल ये सिरप है, जो कि बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका। आस्था रेड एक्सपोर्टेरेंट, जो कि बहुत अच्छा काम करती है, बहुत बेस्ट काम करती है। MPI कंपनी की आती है, बहुत कहीं पर भी आपको मिल जाएगा, कोई भी दुकान में मिल जाएगा। बहुत अच्छा काम करती है, इस पे हमको विश्वास है, हमने यूज खुद किया है। बाकी आप लोग डॉक्टर की सलाह से आप खुद यूज करें। ठीक है, थैंक यू सो मच।